साउंड इफेक्ट्स वीडियो को एंगेजिंग बनाने में कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, इनका आपको तो अच्छे से पता है। तो चलें बना किसी बकवास के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब बात करते हैं कि आपको इन सब साउंड इफेक्ट्स की लिंक कहां मिलेगी। तो फाइनली मैंने कमेंट बॉक्स में साउंड इफेक्ट्स की लिंक लगा दी है। आप वहां से जाके आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन वेट, अगर आपको यह जानना है कि साउंड इफेक्ट्स को यूज कैसे करना है, कौन सी जगह पे कौन सा साउंड इफेक्ट्स लगाना है, तो आप कमेंट कर दीजिएगा। मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो तैयार करके आपको दे दूंगा।